छींकना या खांसना हम सबके डेली लाइफ का एक आम बात है और ये छींकना या खांसना नाक से जाम्स को बाहर निकलने के लिए मानव शरीर का एक नेचुरल एक्ट होता है। लेकिन क्या आपको पता है जब आप छींकते हो तब आपके मुंह से जो हवा निकलता है उसका स्पीड क्या होता है? इट्स 1000 किलोमीटर पर आवर। जी हाँ दोस्तों, अनबिलीवेबल लगा ना? मतलब जब आप जोर से छींकते हो तब मुंह से स्टार्टिंग में इनिशियली जो हवा निकलता है ना उसका स्पीड 1000 किलोमीटर पर आवर तक होता है। ये फैक्ट सुनकर आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स वीडियोज़ के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।